एक बार की बात है, एक छोटा सल था, उसका नाम राजू था। आओ की सैर करते हो। चलो दोस्तों, आज जंगल की सैर करते हैं। जंगल में एडवेंचर होगा। वाओ, मैं रेडी हूँ। वाओ, जंगल कितना सुंदर है। हेलो, तुम लोग जंगल घूमने आए हो? हेलो, तुम लोग जंगल घूमने आए हो? हाँ, पर तुम इतने हंस क्यों रहे हो? मैं तुम्हें एक मैजिक आम दिखाता हूँ। राजू, सीधा जाओगे तो एक सुंदर झील मिलेगी। थैंक यू टोटा जी। झील का पानी बिल्कुल साफ था। ये पिकनिक स्पॉट परफेक्ट है। सबने बिस्किट खाए और हंसी मजाक किया। अब घर चलना चाहिए, वरना मम्मी ढूंढेंगी। जंगल ट्रिप बेस्ट था। कल फिर चलेंगे।